हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं होम्योपैथिक की ऐसी मेडिसिन के बारे में जो कि फीवर, कोल्ड एंड कफ और कोराइटिस से आपको बहुत ही जल्द आपको राहत देता है। तो उस मेडिसिन का नाम क्या है, कहाँ मिलेगा, कितने प्राइस का आता है, कितने एमएल का आता है और आपको लेना कैसे है, तो पूरी जानकारी मैं दूंगा। तो मैं मोहम्मद समीम हसन, स्वागत है आपका मेरे चैनल हेल्थ केयर होमी फार्मेसी में। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। तो आइए बात करते हैं, बढ़ते हैं, जानते हैं उस मेडिसिन का नाम क्या है। तो उस मेडिसिन का नाम है फेरोसिन प्लस सिरप है। ये हैपेटको कंपनी का ये आता है। किसी भी होम्योपैथिक फार्मेसी में जाएंगे दोस्तों तो ये आपको आसानी से मिल जाएगा। इसकी अगर प्राइस की बात करें तो 75 रुपीज़ का आता है। ये 75 रुपये इसका MRP है। 60 ml का ये सीसी है। तो जैसा कि आप जानते हैं, जब भी आपको बुखार आता है तो आप करते हैं क्या है, जल्दीबाजी में कोई भी एलोपैथिक दवा ले लेते हैं जिसका कि बहुत ही ज़्यादा साइड इफेक्ट होता है। चाहे वो पैरासीटामोल हो या कोई फीवर का हो, ये एलोपैथिक मेडिसिन हो, तो उसको आप ना लेकर इसको आप लेंगे तो देखेंगे बहुत ही जल्द ये एलोपैथी की तरह काम करता है। बहुत ही जल्द आपको उससे आपको बुखार जो है या कोल्ड एंड कफ है, कोराइटिस से आप है आपको, तो उससे आप देखेंगे बहुत ही जल्द आपको राहत मिल जाएगा। और एक्यूट केस में ये बहुत ही अच्छा काम करता है। जैसे कि आपको अचानक से एकदम से आपको बुखार आ गया तो इस मेडिसिन को आप लेते हैं तो देखेंगे बहुत ही जल्द आपको बुखार से और जो सर्दी खांसी या जो जूझ रहे हैं उससे आपको बहुत ही जल्द आपको राहत मिल जाएगा, कोराइटिस से आपको राहत मिल जाएगा। तो ये मेडिसिन बहुत इफेक्टिव है। अब बात करते हैं इसको लेना कैसे है। अगर आप एडल्ट हैं तो आपको लेना है 1 चम्मच 3 से 4 बार आधे कप सुसुम पानी के साथ। और अगर आप बच्चे हैं तो बच्चे को लेना है ये आधा चम्मच 3 से 4 बार हल्के सुसुम पानी के साथ। तो बड़े को लेना है 1 चम्मच 3 से 4 बार आधे कप सुसुम पानी के साथ। और बच्चों को लेना है आधा चम्मच 3 से 4 बार आधे कप सुसुम पानी के साथ। तो देखेंगे बहुत ही जल्द आपको जो फीवर है या कोल्ड एंड कफ कोराइटिस आप जूझ रहे हैं तो आपको देखेंगे बहुत ही जल्द आपको राहत मिल जाएगा। तो इस मेडिसिन का सबसे खास बात यह है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और बहुत ही जल्द आपको इन चारों चीज़ से आपको निजात दिला देता है। तो ये मेडिसिन आप होम्योपैथिक फार्मेसी में जाएंगे और ये घर में आप रखें, देखेंगे मेरे यहाँ भी बहुत ज़्यादा इसका सेल है। इसको आप घर में रखें और जब भी आपको ये 4 चीज़ों से आप जूझ रहे होते हो रहे होंगे तो आप देखेंगे कि बहुत ही जल्द इसका आप लेते हैं। मेडिसिन को लेने के बाद देखेंगे आपको बहुत जल्द आपको राहत मिल जाएगा। तो ये था आज का वीडियो जो कि मैंने आपको बताना चाहा कि ये जो सिरप है होम्योपैथिक का आपको फेरोसिन प्लस बहुत इफेक्टिव आप लें और देखेंगे कि बहुत ही जल्द इसका आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा और जल्द से जल्द आपको बुखार से या जो आपको मैंने बताया 4 चीज़ों से आपको राहत मिल जाएगा। तो ये था आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। अब तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।